पहली बार हमने इधर दाना चेक करा। आज हम इधर घूमने आए गाइस। कलकत्ता में ये टिमली का जंगल है, टिमली का जंगल। वो यहाँ पे खतरनाक आती जंगल है। यहाँ पे आती है वो खतरनाक आती है, जंगली सुअर है। और सीधा पड़ गई, चल तो थकन लग गए। तो बहुत थकान महसूस हो रही। 5 मील से आ रहे हैं घूमते। और ये बड़ का पेड़ है यहाँ पे, जिसे झूलना है सीरी फंड में। बड़ ये जो इसकी लटा होती है, इस पे झूलते हैं।